ନମସ୍କାର ଦେଶ ବିଦେଶକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ଚିନ୍ମୟ ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ ହେଡ୍‌ଲାଇନ୍ସ ଇଜ୍ ବ୍ରଟ୍ ୟୁ ବାଇ ଖାନା କୋଇସା ବି ହୋ ଇଟ୍ ଟେଷ୍ଟ ବେଷ୍ଟ ଓନ୍ଲି ୱିଥ୍ ବେଷ୍ଟ ଡ୍ରପ୍ କୁକିଂ ଅଏଲ୍ ବି ଶ୍ୟୋର୍ ଇଟ୍ସ ପ୍ୟୋର୍ କେନ୍ଦ୍ର କ୍ୟାବିନେଟ୍ର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ଗ୍ରାମୀଣ ବିକାଶ ପାଇଁ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ 9,800 କୋଟି ଟଙ୍କା 2025-26 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଜାରି ରହିବ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଆୟୁଷ ମିଶନ ଖୋଲିବ 12,000 ନୂଆ ଆୟୁଷ ହେଲ୍ଥ ସେଣ୍ଟର 6 ଆୟୁଷ କଲେଜ ଓ 12 ପିଜି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ବଢ଼ିଲା କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରୀ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ମହଙ୍ଗା ଭତ୍ତା 17-28% ବୃଦ୍ଧି ନେଇ ଘୋଷଣା ଜୁଲାଇ 1 ଲାଗୁ ହେବ ବର୍ଦ୍ଧିତ ମହଙ୍ଗା ଭତ୍ତା ଘରେ ଘରେ ପହଞ୍ଚୁଛି ଟ୍ୟାପ୍ ଯୋଗେ ପାଣି ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ଆଗେଇ ଚାଲିଛି କେନ୍ଦ୍ରର ଜଳ ଜୀବନ ମିଶନ 23 ମାସର କ୍ଷୁଦ୍ର ଅବଧିରେ 1,00,000 ଗାଁରେ ଟ୍ୟାପ୍ ଯୋଗେ ପହଞ୍ଚିଲା ଶୁଦ୍ଧ ପାଣି 50,000 ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତରେ ହର୍ ଘର୍ ଜଳ ସବୁ ରାଜ୍ୟ ଓ କେନ୍ଦ୍ରଶାସିତ ପ୍ରଦେଶକୁ କେନ୍ଦ୍ରର ଚିଠି ଲୋକେ ନିୟମ ନ ମାନିଲେ ବଢ଼ାଅ କଟକଣା ଆକ୍ଟିଭ୍ କେସ୍ ହ୍ରାସ ସହ ଧୀରେ ଧୀରେ ସ୍ଥିତି ସ୍ୱାଭାବିକ କରିବାକୁ ପରାମର୍ଶ ଆର୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟରରେ ବୃଦ୍ଧି ଚିନ୍ତାର ବିଷୟ ନେଇ ଚିଠିରେ ଉଲ୍ଲେଖ ବିଦେଶ ମନ୍ତ୍ରୀ ଏସ୍ ଜୟଶଙ୍କର ଏବଂ ଚୀନ ବିଦେଶ ମନ୍ତ୍ରୀ ୱାଙ୍ଗ ସିଂ ୱାଙ୍ଗଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ବୈଠକ 1 ଘଣ୍ଟା ଧରି ଏଲ୍ଏସିକୁ ନେଇ ହେଲା ଆଲୋଚନା ପୂର୍ବ ସ୍ଥିତିରେ ଏକତରଫା ପରିବର୍ତ୍ତନ ସ୍ୱୀକାର ନୁହେଁ କହିଲେ ବିଦେଶ ମନ୍ତ୍ରୀ ଏନ୍ଆଇଏର ଆଲର୍ଟକୁ ଅଣଦେଖା କରିଥିଲା କି ରାଜ୍ୟ ଗୁଇନ୍ଦା ବିଭାଗ ସତର୍କ ହୋଇନଥିଲା କି ପୋଲିସ ଓଡ଼ିଶାରେ କେଉଁଠି ଲୁଚିଛନ୍ତି ଜମାତ ଉଲ୍ ମୁଜାହିଦିନ ଆତଙ୍କବାଦୀ ଆତଙ୍କବାଦୀଙ୍କ ପାଖରେ ନକଲି ସିମ୍ ନକଲି ଆଧାର କାର୍ଡ ଯୋଗାଉଥିବା ସଲିମ ମୁନ୍ସି ଏବେ ବି ଫେରାର ତୃତୀୟ ଲହରକୁ ନେଇ କେତେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଓଡ଼ିଶା ବର୍ଡର ଜିଲ୍ଲା ପାଇଁ ବଢ଼ିଲା ଟେନସନ ଛତିଶଗଡ଼ରେ କରୋନା ଆକ୍ରାନ୍ତଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ବଢ଼ୁଥିବାରୁ ଫୋକସରେ ନୂଆପଡ଼ା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ କହିଲେ ଠିକଣା ସମୟରେ ପଦକ୍ଷେପ ନେବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଡିଏମ୍ଇଟିଙ୍କ ଯୁକ୍ତି ସଂକ୍ରମଣକୁ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିବାରେ ସଫଳ ହୋଇଛି ରାଜ୍ୟ ରାଜ୍ୟବ୍ୟାପୀ ଚଳିଲା ବିଜୁଳି ନିଆଁ ବର୍ଦ୍ଧିତ ବିଦ୍ୟୁତ ଦରକୁ ନେଇ 7 ଦିନିଆ ଆନ୍ଦୋଳନକୁ ଓହ୍ଲାଇଲା ବିଜେପି ରାଜ୍ୟର ସମସ୍ତ ବିଦ୍ୟୁତ ବିତରଣ ଅଫିସ ଆଗରେ ବିକ୍ଷୋଭ ବଡ଼ ବଡ଼ ସଂସ୍ଥା ଉପରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଅହେତୁକ ଅନୁକମ୍ପା ଦେଖାଉଥିବା ଅଭିଯୋଗ ଆଣିଲା ଦଳ ଟୋକିଓ ଅଲମ୍ପିକରେ ଆକର୍ଷଣର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ପାଲଟିବ ଭାରତ ରେକର୍ଡ ସଂଖ୍ୟକ ଭାରତୀୟ ପ୍ରତିଯୋଗୀ ନେବେ ଭାଗ 228 ସଦସ୍ୟର ବିଶାଳ ଟିମ୍ 85 ବିଭାଗରେ କରିବେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ ଏଥର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ଆଜି କେନ୍ଦ୍ର କ୍ୟାବିନେଟ୍ର ବୈଠକ ହୋଇଛି କ୍ୟାବିନେଟ୍ ବୈଠକରେ ନିଆଯାଇଥିବା ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଅନୁରାଗ ଠାକୁର କ୍ୟାବିନେଟ୍ରେ ଗ୍ରାମୀଣ ବିକାଶ ଉପରେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛନ୍ତି ସରକାର ଗ୍ରାମୀଣ ବିକାଶ ପାଇଁ 9,800 କୋଟି ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ କ୍ୟାବିନେଟ୍ର ନିଷ୍ପତ୍ତି ଅନୁସାରେ 2025-26 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଆୟୁଷ ମିଶନ ଜାରି ରହିବ ଏହାସହ 12,000 ନୂଆ ଆୟୁଷ ହେଲ୍ଥ ସେଣ୍ଟର ଖୋଲିବ 6 ଆୟୁଷ କଲେଜ ଓ 12 ପିଜି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେବ ସେହିପରି ପୁରୁଣା ହସ୍ପିଟାଲକୁ ଅପଗ୍ରେଡ୍ କରାଯିବ ଦେଶ କେ କିସାନ ପଶୁପାଳକ ଡେରୀ କ୍ଷେତ୍ର ସେ ଜୁଡ଼ା ହେ ଓର ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଅଫ ଏନିମଲ ହସ୍ବେଣ୍ଡ୍ରି ଅର୍ ଡେରିଂ ନେ ଯୋଜନା ୟହାଁ ପର ହମ ଚଲା ରହେ ହେଁ ଜିସମେ କୁଲ ମିଲାକର 9,800 କରୋଡ଼ ରୁପୟା जहां केंद्र सरकार खर्च करेगी व्यय करेगी वहीं पशुपालन क्षेत्र में अनुमानित निवेश जो है वो लगभग 54,618 करोड़ रुपये के लगभग आएगा इससे क्या फायदा होगा इस पर मैं कुछ प्रकाश आपके माध्यम से डालना चाहूँगा तीन प्रमुख योजनाएं इसमें सम्मिलित हैं पशुधन विकास योजना जिससे कि राष्ट्रीय गोकुल मिशन और यानी कि हमारे जो बाकी पशु हैं चाहे देसी गाय हो भैंस हो भेड़ हो बकरी हो सूअर की प्रजातियां हो इनको आधुनिक तकनीक का उपयोग कर ब्रीड मल्टीप्लिकेशन के ऊपर काम किया जाएगा जिससे हमारे पशुपालकों को लाभ भी मिलेगा और उनकी आय में भी वृद्धि होगी आउटपुट और आउटकम के आधार पर इनको इंसेंटिव दिए जाएंगे जिससे कि योजनाओं का व्यय जो है उस दिशा में हो कि
पशुपालकों की आय भी बढ़ सके और कुल मिलाकर जो पशुओं के लिए जो दूसरा इसमें एक पहलू है डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम, क्योंकि आपने याद होगा एक बार हमने पहले घोषणा की थी वो थी फुट एंड माउथ डिजीज के लिए, जहां पर उनकी पूरी तरह से वैक्सीनेशन टीकाकरण हमने करना था। इसमें इसी तरह से डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम के अंतर्गत जो लाइव स्टॉक हेल्थ एंड डिजीज कंट्रोल है इसको नेशनल एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्राम के साथ जोड़कर इनकी गतिविधियों के साथ चलाने का निर्णय लिया है कि सुदूर गांव में और दुर्गम क्षेत्रों में हम पीपी के माध्यम से मोबाइल वेटनरी स्कीम्स, यानी कि पहले तो इंसान के लिए ही एम्बुलेंस जाती थी, अब हमारे जो पशुपालक हैं उनके जानवरों की देखरेख के लिए भी उपचार के लिए भी एम्बुलेंस सर्विस को शुरू किया जाएगा। नेशनल आयुष मिशन को वित्तीय वर्ष 2021-22 से लेकर 2025-26 तक जारी रखने का निर्णय किया गया है। नेशनल आयुष मिशन को 2021-22 से लेकर 2025-26 तक जारी रखने का निर्णय लिया गया है। इसके अंतर्गत कुल खर्च 4,607 करोड़ रुपया 5 वर्षों में किया जाएगा। केन्द्र सरकारी कर्मचारी को केन्द्र सरकार को बड़ उपहार, बढ़ला केन्द्र कर्मचारी को महंगा भत्ता, 11% बढ़ी महंगा भत्ता। केन्द्र कर्मचारी को महंगा भत्ता 17% रु वृद्धि करी 28% करा जाइछि। प्रधानमंत्री अध्यक्षतार बसिता केन्द्र कैबिनेट बैठक में निष्पत्ति नियाजाइछि। जुलाई 1 रु लागू हेबो महंगा भत्ता। गत वर्ष करोना जोगु डीए वृद्धि उपरे रोक लगा जाइथिला। डीए रो तीनोटी किस्ती उपरे रोक लगा जाइथिला। आजर निष्पत्ति अनुजाई 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 एवं 1 जनवरी 2021 रु लागू होइथिबा तीनोटी किस्ती उपरे प्रतिबंधक हटा जाइछि। एहि प्रतिबंधक हटा जिबा परे समस्त तीनोटी किस्ती रे मोट 11% वृद्धि हेबो, अर्थात डीए हार वर्तमान रो 17% रु 28% को वृद्धि पाइब। सरकार को एही निष्पत्ति केंद्रीय कर्मचारी एवं पेंशन भोगी को उपकृत करिब। उसमें केंद्र सरकार के कर्मचारियों को डीए और पेंशनर्स को डियरनेस रिलीफ इसकी बहाली करने पर निर्णय किया गया है और इसकी दरें भी जो थी उसमें भी अगर आप कुल मिलाकर देखें तो अब डीए की दर जो पहले 17% थी उसमें 11% की और वृद्धि करके कुल मिलाकर 28% इसको किया गया है, यानी कि डीए की दर 17% से बढ़ाकर 28% हो जाएगी। इसको 1 जुलाई 2021 से लागू किया जाएगा और इस प्रस्ताव ये जो हमने निर्णय किया है इससे जो हमारे सरकारी कर्मचारी हैं पेंशनर्स हैं उसको लाभ भी मिलेगा। सीसीए एवं केन्द्र कैबिनेट निष्पत्ति को स्वागत करिछंती केन्द्र शिक्षा मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। स्वतंत्र पशु संपद पैकेज फलरे ओडिशा लाभवान हेबो। पशुपालन क्षेत्र सह जड़ित थिबा ओडिशा समेत देशर 10 कोटी चाषी 9,800 कोटी टंकार स्वतंत्र पशु संपद पैकेज को मंजूरी देथिबारु प्रधानमंत्री को धन्यवाद जणाइछंती केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। 2021-22 आर्थिक वर्षे आरंभ हेबाकु थिबा एहि योजना रे पशुपालन एवं दुग्ध विभाग अंतर्भुक्त योजना रे आगामी 5 वर्ष 54,618 कोटी टंका पुंजी निवेश करा जिबो। सेपरि जातीय आयुष मिशन को बढ़ाइबा निष्पत्ति को स्वागत करिछंती केन्द्र शिक्षा मंत्री धर्मेन्द्र प्रधान। घरे घरे पहुंचुछि टैप जोगे पानी, द्रुत गति रे आगेई चलिछि केन्द्र सरकार को जल जीवन मिशन। 1 लक्ष गाँव रु अधिक गाँ एवं 50,000 रु अधिक ग्राम पंचायत हर घर जल पहुंचिछि। देशर प्रति घरे टैप जोगे स्वच्छ पानी जल जोगाइबा प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी लक्ष्य। 2024 सुधा यहाँ हासिल करने को लक्ष्य रखा जाइछि।
जलजीवन मिशन अधीन गत 23 मासर क्षुद्र अवधि में 1,00,000 गाँव में टैप जोगे पा पहुंचाईबार सफल होती केन्द्र सरकार। यही महत्वाकांक्षी योजना लागू होगा पूर्व 18,94,00,000 ग्रामीण घर भितर केवल 3,23,00,000 घरे टैप कनेक्शन थिला, किंतु वर्तमान कोरोना एवं लॉकडाउन सत्वे जल जीवन मिशन अधीन 4.49 कोटि कनेक्शन जोगा जाइछि। 50,000 ग्राम पंचायत में हर घर जल सफल होइछि। एही पंचायत गुड़िकर प्रतिटी घरे टैप जोगे पानी पहुंचाई केन्द्र सरकार। कोरोनार द्वितीय लहर कमिबा सह बजार एवं पर्यटन स्थल रे लोकंक भिड़ जमिबारे लागिछि। मास्क एवं सामाजिक दूरता को भूलुछन्ति लोके। नियम मानिबाकु केन्द्र सरकार एवं प्रधानमंत्रीक पक्षरु अपील करा जाइछि, किंतु लोके खुलम खुला एहाकु उल्लंघन करुछन्ति। एपरि स्थिति रे समस्त राज्य एवं केन्द्र शासित प्रदेश को चिट्ठी लिखिछन्ति केन्द्र गृह मंत्रालय। जेउ स्थान रे कोरोना नियम पालन हेउनाही सेठारे पुणि थरे लॉकडाउन लगाइबाकु निर्देश देखते। मुख्य शासन सचिव गुड़ी लिखा जा चिठीर एक्टिव केस ह्रास सह धीरे धीरे स्थिति स्वाभाविक करने को कहुई कि राज्य में आर फैक्टर रे वृद्धि चिंतार विषय होता चिठीर उल्लेख हो। आगको रही अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर, किंतु समय हो एक छोट ब्रेक र। ब्रेक पर स्वागत। विदेश मंत्री एस जयशंकर एवं चीन विदेश मंत्री वांग सिंह का मध्यरे बैठक। संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजर बैठक बाहर चीन रे निज समकक्ष वांग सिंह सह आलोचना करिसेंति विदेश मंत्री। भारत एवं चीन विदेश मंत्री मध्यरे प्राय एक घंटा धरी आलोचना होइछि, जेउथिरे एलएसी को नै मध्य आलोचना होइछि। विदेश मंत्री एस जयशंकर ट्वीट करि एही सूचना दे कहिसेंति चीन समकक्षक सह आलोचना पश्चिम रे थिबा एलएसी को नै पड़ि रहिथिबा प्रसंग उपरे केन्द्रित थिला। पूर्व स्थिति रे किछि भी एकतरफा परिवर्तन स्वीकार नथिबा से चीन विदेश मंत्री को कहिसेंति। संपर्क रे विकास पई सीमा रे संपूर्ण शांति जरूरी। उभय नेता सैन्य कमांडर्स को मध्यरे शीघ्र बैठक आयोजन करने उपर सहमति प्रकाश कर। विज्ञान और प्रजुक्ति विद्यार कमाल कमाल को देखाई जापान वैज्ञानिक तथा गवेषक विश्व में प्रथम कर प्रस्तुत कर एक प्रकार टीका जहां इंजेक्शन बदल पानीय भाव में ग्रहण करा। तबे सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा हेउछि चाउल प्रस्तुत करा एही टीका जहां मारात्मक हईजा जीवाणु संक्रमण शरीर को देपार सुरक्षा। हईजा मुकबिलार अभिनव फर्मुला चाउल प्रस्तुत हेब हईजा टीका। इंजेक्शन बदल पानीय भाव में दिजिव टीकार डोज शिशु मानव बेसी लाभप्रद। सफलतार शेष है टीकार प्रथम मानव परीक्षण। विज्ञान और प्रजुक्ति विद्यार कमाल कमाल करी देखाई जापान वैज्ञानिक तथा गवेषक विश्व में प्रथम कर प्रस्तुत कर एक प्रकार टीका जहाँ इंजेक्शन बदल पानी भाव में ग्रहण करबुठ बड़ कथा है चाउल प्रस्तुत कर टीका जहाँ मारात्मक हईजा जीवाणु संक्रमण शरीर को सुरक्षा दे पार। जेनेटिक मॉडिफाइड बा गुणसूत्र परिवर्तन द्वारा उत्पादित चाउल को गुंड कर वैक्सीन पानी प्रस्तुत कर मनीष देह से यार किपर प्रभाव पड़ी तार प्रथम परीक्षा सरी बेस फलप्रद हो बोली प्रकाश कर आंतर्जातिक ख्याति संपन्न स्वास्थ्य पत्रिका लानसेट। एक प्रकार नुआ प्रयास एवं परीक्षण को मेकोराइज सीटीबी ना दि जाए जार प्रथम पर्याय क्लिनिकल ट्रायल जापान यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो एवं चिबा यूनिवर्सिटी सफलतार शेष हो। प्रकार टीका कौन प्रकार पार्श्व प्रतिक्रिया देखा जाता जमापड़ी बरम टीकार डोज पानी भाव में ग्रहण करने शरीर आवश्यक आंटीबॉडी सृष्टि करार सक्षम हो। टीका 2015 विभिन्न परीक्षा निरीक्षा चल आसान गवेषक। तेज आउ एक बड़ कथा अन्य रोग में टीका को जपरी निम्न तापमात्रा रखा आवश्यकता रही टीका सेपरी निम्न तापमात्रा आवश्यक होना बरम घर साधारण तापमात्रा संरक्षित हो पार बोली दावी कर गवेषक टीम वैज्ञानिक हिरोशी कियोनो। पूर्व हईजा जो सबू इंजेक्शन एवं पानी टीका उपलब्ध रही सबू मृत किंवा दुर्बल हईजा जीवाणु
बसरु प्रस्तुत होता है। मात्र प्रथम थर पर चाउल प्रस्तुत हो टीका जहाँ होइजा बा कलेरार मुकाबला कर आउ किछि आवश्यक परीक्षण पर यह बजार को आसिले जो मैंने इंजेक्शन ने भय करती सेमान एवं विशेषकर छोट पिला बेस लाभदायक हो। ब्यूरो रिपोर्ट अर्गस न्यूज। देशर साहसी महिला सशक्त करिबार बाटो देखाउछि इंडियन आर्मी। इंडियन आर्मी रे पूर्वरु जेउठी पुरुष अफिसर माने परमानेंट कमिशन भावे नियुक्ति पाउथिले एबे सेठी महिला अफिसर नियुक्ति पाउछन्ते। पूर्वरु 277 जण महिला अफिसर को स्थायी बा परमानेंट कमिश्नर भावे नियुक्ति मिलिथिला। बुधवार दिन नियुक्ति मिलिछि आउ 147 जण महिला अफिसर को। एहाद्वारा भारतीय स्थल सेना रे मोट 424 जण को स्थायी कमिशन रे नियुक्ति मिलिछि। महिला अफिसर को स्थायी कमिशन भाबरे नियुक्ति देबा पई आदेश देथिले माननीय सुप्रीम कोर्ट। कोर्ट को निर्देश अनुसार आहुरी 191 जण महिला अफिसर को नियुक्ति दिया जिबा जहार प्रक्रिया चालिछ बोली केन्द्र प्रतिरक्षा विभाग रो प्रेस विज्ञप्ति रु जणा पडिछि। ओडिशारे लुचिछन्ते कि जमात उल मुजाहिदीन आतंकवादी। कोलकातारु 3 जेएमबी रो आतंकवादी गिरफ हेबा परे बढ़िछि चिंता। राज्य रे आतंकवादी को गतिविधि बढ़ुतिबा नै सतर्क कराइथिला एनआईए। एहा परे भी सतर्क होइनथिला कि गुइंदा विभाग ताकु नै बड़ प्रश्न। सेपटे आतंकवादी माने प्री एक्टिवेटेड सिम व्यवहार करुथिबा चर्चा हेउछि। कारण किछि दिन तळे 16,000 रु अधिक प्री एक्टिवेटेड सिम जबत करबा सह साइबर ठकंकु गिरफ करिथिला कमिश्नरेट पुलिस। एमाने आतंकवादी को पाख को नकली सिम पठाइथिबा नै संदेह करा जाउछि। असम झारखंड एवं उड़ीसा में पिछले कुछ समय से जमातुल मुजाहिदीन बांग्लादेश की गतिविधियों में काफी बढ़ोतरी हुई है। एनआईए रो अलर्ट को अनदेखा करथिला कि गुइंदा विभाग, सतर्क होइ नथिला कि पुलिस। ओडिशारे जमातुल मुजाहिदीन आतंकवादी पाखरे नकली सिम। कोलकातारु 3 जेएमबी रा आतंकवादी गिरफ हेबा परे एबे बढ़िछि चिंता। कारण ओडिशा आसाम और झारखंड रे जमातुल मुजाहिदीन गतिविधि बढ़ुथबा नै पूर्वरु अलर्ट करथिला एनआईए। पाखापाखि 1.5 वर्ष तले राज्य रे जेएमबी आतंकवादी गतिविधि बढ़ुथबा सूचना देथिले सेतेबेलर एनआईए मुख्य। 2019 अक्टोबर रे ओडिशा पुलिस अफिसर मानंकु तालीम भी दिया जाइथिला। एहाकु हल्का भावे नेइथिला कि गुइंदा विभाग। एनआईए रो सूचना परे सतर्क होइथिला कि पूर्वतन पुलिस डीजीक मतरे ओडिशा पुलिस और गुइंदा विभाग एनआईए संपर्क रे रहिबा आवश्यक। कि बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स की आड़ में जेएमबी द्वारा उपरोक्त राज्यों के अतिरिक्त देश के अन्य राज्यों जैसे बिहार, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र इत्यादि में भी अपनी गतिविधियों का विस्तार किया है। एनआईए द्वारा जेएमबी से जुड़े हुए 125 संदिग्ध अभियुक्तों की लिस्ट सभी संबंधित एजेंसियों को सर्कुलेट की गई है। तो उड़ीसा रे ए प्रकार बहुत एक्टिव नहीं, परंतु प्राय एटी देखुच मैंने लुचवाप ही प्राय आर्तमान परिस्थिति जे खबर आसापि से लुचिंटा स्लीपिंग पार्टनर भाया बहुत ए प्रकार परिस्थिति रे आमर गुइंदा विभाग को सतर्क रहा कथा आ सब एनआईए संगे संपर्क रखा कथा। कहीं ओडिशा को सुरक्षित स्थान भाभी आश्रय नौ आतंकवादी कहीं पाखे पहुँची पार नहीं गुइंदा विभाग जहाँ को नहीं उठलेने सबुठ बड़ प्रश्न। कोलकाता रो गिरफ होइथिबा 3 आतंकवादी निकट रु जबत होइछि नकली आधार कार्ड, अर्थात एमाने अन्यर परिचय दे रहुथिले, नकली सामग्री व्यवहार करुथिले। किछि दिन तले एक बड़ धरणर साइबर ठक गैंग को गिरफ करथिला कमिश्नरेट पुलिस। सेमानक निकट रु 16,000 रु अधिक प्री एक्टिवेटेड सिम जबत होइथिला। एही प्री एक्टिवेटेड सिम जरिया रे अपराधिक कार्य करुथिले, सिम ओडिशा बाहर को पठाउथिले। कोलकातारु गिरफ 3 आतंकवादी ए नकली सिम व्यवहार करुनथिले। तो आतंकवादी को नकली आधार कार्ड जोगाउथवा सलीम मुंशी एबे फेरार अछि। से गिरफ हेले एसब उपरु परदा हटिबा नै अनुमान करा जाउछि। साइबर क्राइम ऐसे एक क्राइम है जो कॉन्टैक्टलेस है और बॉर्डरलेस है। ये उड़ीसा के जो प्री एक्टिवेटेड सिम जहां उड़ीसा के नंबर आता है वो कहीं दूसरे स्टेट में उसको लेके क्राइम करते थे। जो गिरोह को हम लोग पकड़े हैं वो
प्री एक्टिवेट सिम इधर बना के इसको स्टेट के बाहर भेजते थे। साइबर क्राइम ऐसे एक क्राइम है जिसका कोई बॉर्डर नहीं है। ओडिशा को सुरक्षित मानुछंती कि आतंकवादी गत किछ वर्ष मध्ये ओडिशारु अनेक आतंकवादी को गिरफ करा जाय छे। एबे जदि पूरी आतंकवादी राज्य को पसिथांती तेबे सेमान को खोजी बाहर करिबा गुइंदा विभाग पई बड़ चैलेंज हेबो। कटकरु इमरान खान को सह भुवनेश्वर रोशन रथंक रिपोर्ट अर्गस न्यूज। बुलेटिन रे समय होछ आउ एक छोटो ब्रेक रो। ब्रेक परे स्वागत। स्वामीर छुरा माड़े स्त्री सड़ु और शला गुरुतर मंचेश्वर अंचल अरविंद बस्ती में घटी एभली अभावन घटना। घर प्रतिष्ठा को नहीं छुरी आक्रमण करनिज आहत अवस्था एक घर हस्पिटाल चिकित्सापी भर्ती होती। मंचेश्वर थाना स्वामी संजय बारी कटक रही राजीव आवास योजन मिलता संजय बारी घर मिलता किद संजय बारी सान सढ़ु शला और स्त्री रोते परवर्त समय मध्य कौन एक कथ को नहीं बचसा होता जो रागि जाए संजय बारिक निज स्त्री शला और सान सढ़ु को आक्रमण कर अर्गस रे खबर प्रसारण पर पड़ा प्रभाव। सूचना अधिकार कर्मी और स्थानीय बीजेपी नेता अभियोग पर निलंबित हेले ग्राम पंचायत पीओ। जाजपुर जिला बड़चणा ब्लक गोपालपुर ग्राम पंचायत मृत व्यक्ति ना भत्ता टंका दुर्नीति को नहीं अभियोग होता। यह सहित तदंत जिलापाजोग लोड़े सूचना अधिकार कर्मी जसदीप्त सामल और स्थानीय बीजेपी नेता अमर नायक। तदंत रिपोर्ट पर जिलापाल कार्यानुष्ठान ग्रहण कर गोपालपुर ग्राम पंचायत पीओ रमाकांत त्रिपाठी को निलंबित करते बड़चणा ब्लक विरोध में आहरी अनेक तथ्य लुचि रही जहां आगामी दिन में पदा को आसिबो सूचना अधिकार कर्मी कहते हैं। गोटे बुक रु एटा बाहर जहाँ हूँ धन्यवाद कलेक्टर सर इमिडियट एक्शन मैंने गोपालपुर लोक न्याय से ही बड़चणा ब्लक प्रत्येक पंचायत देखीदे प्रत्येक कार्यर अनुधान करदे सबुत दुर्नीति गोपालपुर पंचायत जो भत्ता महादुर्नीतिर संपूर्ण तथ्य जिलापाल सम्मुखें रखी थी पुंगखानुपुंख भाव में आलोचना होता एवं जिलापाल महोदय को धन्यवाद देवी जे ठिकना समय रे समय रही तो पदक्षेप ने पीओ रमाकांत त्रिपाठी को निलंबित कर पदक्षेप नहीं किए खाऊ किए मान संचुची धीरे धीरे पब्लिक सब जान ले किसी असुविधा ना। एथर टोकियो ओलंपिक 2020 में भारत विश्वपाई आकर्षण केन्द्रबिंदु पलटा सह पूर्व अपेक्षा अधिक पदक जितबो आशा बढ़ाई कारण चलित बर्ष भारत में 119 जन आथलेट समेत मोट 228 जन सदस्य विशिष्ट एक विशाल टीम टोकियो जिबे बोली जना पड़ी। टोकियो ओलंपिक रे आकर्षण केन्द्रबिंदु पलटा भारत एथर रेकर्ड संख्यक भारतीय प्रतिजोगी भाग ने विश्व क्रीड़ा महाकुंभ रे 119 जन आथलीट समेत 228 जन सदस्य विशिष्ट विशाल टीम भाग नेब ओलंपिक रे मोट 85 विभाग रे अंशग्रहण करिवे भारतीय प्रतिजोगी। एथर टोकियो ओलंपिक 2020 रे भारत विश्व पई आकर्षण केन्द्रबिंदु पलटा सहित पूर्व अपेक्षा अधिक पदक जितबो बोली आशा बढ़ाई कारण चलित बर्ष भारत 119 जन आथलेट समेत मोट 228 जन सदस्य विशिष्ट एक विशाल टीम टोकियो जिबे बोली जना पड़ी। भारतीय ओलंपिक संघ अध्यक्ष नरिंदर बात्रा ए बाबद सूचना दे कहते 119 जन आथलेट 76 जन पुरुष एवं 52 जन महिला प्रतिजोगी अछंती मेडल थिबा 85 प्रतिजोगिता कैटेगरी पई भारतीय प्रतिजोगी माने सेमानकर दक्षतार परीक्षा देबे तेणु एही ओलंपिक रे भारतर प्रतिजोगी का संख्या सर्वाधिक रहिबो बोली कुहा जायछि। गत रियो ओलंपिक रे 118 सदस्य विशिष्ट टीम अंश ग्रहण करथिले। सूचना अनुसार भारतरु टोकियो जिबाकु थिबा प्रथम दल 17 जुलाई रे यात्रा करिवो एतिरे मोट 90 खेलाड़ी और अधिकारी रहिबे
तेबे ता पूर्वरु यूरोपरे थिबा भारतीय नौचालना प्रतियोगी दलर चारि खेलाळी ओ कोच मंगलवार टोकियो रे पहुंची सारिथिबार जणा पडिछि। आई वुड लाइक टू शेयर विद द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की हमारा जो डेलीगेशन टोक्यो जा रहा है उसमें 67 मेल एथलीट्स, 52 फीमेल एथलीट्स, 58 टीम ऑफिशियल्स, 43 अल्टरनेट एथलीट्स एंड अदर ऑफिशियल्स और 8 कंटिंजेंट स्टाफ। टोटल हमारा कंटिंजेंट 228 का है। भारत के एथलीट 85 मेडल पॉसिबिलिटीज पर कम्पीट करेंगे टोक्यो ओलंपिक्स में। सर, भारत का पहला कंटिंजेंट 17 जुलाई 2021 को भारत से टोक्यो के लिए जाएगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 आसंता 23 जुलाई रु 8 अगस्त जे अनुष्ठित हेबार कार्यक्रम रहिछि। महामारी कोरोना पई खेल मध्यरे स्टेडियम रे दर्शकों को प्रवेश को प्रतिबंधित करा जाइछि। क्रीडा आयोजित होइतिबा अंचल रे इमर्जेंसी जारी करा जाइछि। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्गस न्यूज। आसंताकाली पालन हेब भुवनेश्वर एम्स रो नवम प्रतिष्ठा दिवस। एही उत्सव रे भारत सरकार को बायोटेक्नोलॉजी विभाग रो सचिव डॉक्टर रेणु स्वरूप मुख्य अतिथि भाव रे जोग देबे। एही अवसर रे अनुष्ठान रो सभापति प्रोफेसर सुब्रत कुमार आचार्य श्री बाजपेयी को प्रतिमूर्ति को पुष्प मालार्पण करिवे। निर्देशक प्रोफेसर डॉक्टर गीतांजलि पद्मनाभ को भिसी जरिया रे स्वागत भाषण सहित कार्यक्रम आरंभ हेब। एहा सहित आसंताकाली एम्स रे स्थापन करा जाइथिबा एक्मो मशीन को उद्घाटन करा जिबार कार्यक्रम रहिछि। समस्त बुलेटिन को एठ रखुछु। नमस्कार।